मैंने घर को बोला कि मैं कपड़े धो धो के परेशान हो चुका हूँ, तो मेरे घर वालों ने पता क्या किया, तो घर वालों ने मुझे वॉशिंग मशीन दिला दी। पर सच बताऊं तो मेरा मतलब ये बिल्कुल भी नहीं था कि मुझे वॉशिंग मशीन चाहिए। खैर छोड़िए, वॉशिंग मशीन आ गई है तो हम आपको अपनी वॉशिंग मशीन दिखाते हैं। शोरूम में जाते ना उन्होंने ना सबसे पहले मुझे एक ऑटोमेटिक मशीन दिखाई। उस मशीन का रेट सुन के ना मैंने उन्हें ना साफ साफ बोल दिया, मैं गरीब हूँ। इसमें 5 कंट्रोलर दिए गए हैं मल्टी फंक्शंस के लिए।